شيخ الجامعة مانو بروفيسور محمد عبد السميع صديقي سر بروفيسور محمد عبد السميع صديقي سر بروفيسور صديقي محمد محمود سر ہمارے ڈی مسز سمیتا رانے میم جو آج کی اسپیکر ہیں اور پروفیسر مشتاق احمد پٹیل جو آج کے ہمارے اسپیکر اینڈ ڈیئر اسٹوڈنٹس السلام علیکم میں تھوڑا سا بریفلی سر کو بتاتی چلوں بی سی سر کو کہ آج پورے دن ہم نے کیا کیا سب سے پہلے تو ہمارے اسپیکرس پروفیسر صدیقی محمد محمود سر نے دا آرٹ آف پریزنٹیشن پر بہت بہترین سا خطاب پیش کیا جس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا کہ پریزنٹیشن امپریسیو اور بہت افیکٹیو کس طرح سے بنایا جاتا ہے اور دوسرا پریزنٹیشن تھا پروفیسر مشتاق احمد پٹیل سر کا انہوں نے ہمیں بتایا کہ ہاؤ وی کین گیو پریزنٹیشن تھرو ٹیکنالوجی وہ کیا ٹیکنالوجی یا ٹیکنکس استعمال کر کے ہم اپنے پریزنٹیشن کو بہتر بنا سکتے ہیں اپڈیٹ کر سکتے ہیں اور اس کنٹمپرری سچویشن میں ٹیکنالوجی کا استعمال کیسے کر سکتے ہیں اور تیسرے ہمارے اسپیکر تھے مسز سمیتا رانے میم جو کراس کلچرل کنسلٹنٹ ہیں انہوں نے بہت ہی خوبصورت انداز میں ہم سب کو ایکٹیو بناتے ہوئے بہت ساری ایکٹیویٹیز کراتے ہوئے آپ نے اپنا لیکچر دیا جو بہت انفارمیٹیو تھا اور ان کا پریزنٹیشن نان وربل کمیونیکیشن پر تھا انہیں پریزنٹیشن میں نان وربل کون سی ایکٹیویٹیز ہیں جن کو شامل کر کے ہم اپنے پریزنٹیشن کو بہترین بنا سکتے ہیں اس ان تینوں پریزنٹیشن کے بعد میں لنچ کا وقفہ ہوا ہم سب نے بریانی کھائی اس کے بعد جی لنچ کے بعد میں سب جمع ہو گئے اور سب لوگوں کا پریزنٹیشن انڈائریکٹلی ہمارے ڈین سر بہت ذہین ہیں سب لوگ ہچکچا رہے تھے اپنا پریزنٹیشن دینے کے لیے تو ڈین سر نے کیا کہا پریزنٹیشن نہیں دینا ہے بس اپنا نام بتانا ہے جو نام بتانا کہا وہ فدن فدن آئے اور نام کے ساتھ اپنی پوری پوری کہانیاں بتا کے چلے گئے تو وہ ان کا انڈائریکٹلی پریزنٹیشن ہوا اس کے علاوہ پانچ اور ہمارے اسپیکرس آج تھے جو خاص مخصوص اپنا ٹاپک لے کر انہوں نے پریزنٹیشن پیش کیا اس کے بعد پھر ہمارے اسپیکرس نے ان کو ایک جنرل فیڈ بیک دیا جس فیڈ بیک کا جو جس فیڈ بیک کے جو بھی انہوں نے پوائنٹس نوٹ کر کے ہمارے جو لیکنرز تھے جو فلاز تھے جو بھی ایررز تھے وہ آئیڈینٹیفائی کیے اور سارے فیڈ بیک سے ہم سب بھی انشاءاللہ اپنے پریزنٹیشن کو بہتر بنا سکتے ہیں اور ابھی تیسرا جو سیشن ہے یہ جو ہے سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن سیشن ہے جس میں کیا ہوگا کہ سب جو بھی گیسٹ ہیں ہمارے وہ تھوڑا خطاب کریں گے اپنے کلمات پیش کریں گے اس کے بعد سب کو سب پارٹیسپینٹ کو سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوٹ کیا جائے گا اور ہدیہ تشکر کے ساتھ اپنا پروگرام ختم ہوگا تو سب سے پہلے سیپلنگ ہاں سب سے پہلے میں اپنے ڈیسک پر تشریف فرما گیسٹ کے لیے سیپلنگ دینے کے لیے طیبہ نزلی میم سے جو اس پروگرام کی آج کا جو پروگرام ہے وہ سیمینار کم ورک شاپ ہے جس کا تھیم تھا دا آرٹ آف پریزنٹیشن جس کی کوآرڈینیٹر ہیں وائس چانسلر صاحب کو سیپلنگ پیش کریں گے اب میں غفران برکاتی سر سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ وہ آئیں اور ہمارے گیسٹ آف آنر محمد عبد السمیع پروفیسر محمد عبد السمیع صدیقی ڈائریکٹر سی پی ڈی ایم ٹی کو سیپلنگ پیش کریں ویلکم سر اور کس کے ہیں باقی لوگوں کو دے چکے اوکے ٹھیک اب میں عبد السمیع پروفیسر عبد السمیع صدیقی ایکچولی کیا ہے کہ سر سمیع صدیقی سر کے ساتھ نا بہت فرینڈلی ہمارا بیہیویئر بہت فرینڈلی ریلیشن شپ ہے تو بار بار سب لوگوں کا یہ مسئلہ ہے کہ پروفیسر بولنا بھول جاتے ہیں تو پروفیسر ایک فیڈ بیک جو دینا چاہ رہے ہیں تاکہ اس کے پہلے اس سے پہلے ہوگا سر ہاں پہلے یہ کر لیجیے جی میں دعوت دیتی ہوں ادبن گزارش کرتی ہوں پروفیسر عبد السمیع صدیقی سر کو کہ وہ آئیں اور چند کلمات پیش کریں شکریہ عزت مآب شیخ الجامعہ صاحب ڈین اسکول آف ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ
उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर सिद्दीकी मोहम्मद महमूद साहब, मुश्ताक पटेल साहब, तैयबा नाजली मैम, स्मिता रानी मैम और तमाम हाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। यहाँ हैदराबाद में एक शायर हैं मुस्तर मजाज, उन्होंने एक मरतबा कहा था कि फारूखियों की जुम्बिश अबरू पे रख निगाह, फारूखियों के जुम्बिश अबरू पे रख निगाह, फिर शेर कह के जानिब नारंग देखना, फिर शेर कह के जानिब नारंग देखना। तो मेरे लिए वैसी ही कैफियत है, एक तरफ उस्ताद मोहतरम और फिर टॉपिक जो है आर्ट ऑफ प्रेजेंटेशन, और दूसरी तरफ शेखुल जामिया साहब, और मुझे गेस्ट ऑफ ऑनर की सज़ा दे के बिठा दिया गया है। तो बात दरअसल ये है कि आज दिन भर आपने बहुत अच्छा सुना है, कुछ सेशंस में मैं भी शरीक रहा हूँ, मैंने भी कुछ हिस्से कुछ सेशंस के सुने हैं, बहुत सारी बातें आज दिन भर में हो चुकी हैं। मैं बिलखसूस डीन साहब का ममनून हूँ कि उन्होंने ये मौका मुझे इनायत फरमाया कि मैं आपसे मुखातिब हो सकूं, और साथ ही साथ आप तमाम शुरका को मुबारकबाद पेश करता हूं कि एक ऐसे प्रोग्राम में जहां कुछ टीचर्स भी हैं और कुछ स्टूडेंट्स हैं, कुछ रिसर्च स्कॉलर्स हैं, और बात हो रही है आर्ट ऑफ कम्युनिकेशन की, आर्ट ऑफ प्रेजेंटेशन की। मेरे पास ज़्यादा कुछ बोलने के लिए है भी नहीं, और आप लोग भी सर्टिफिकेट्स के मुंतज़िर हैं। तो इसी गज़ल में एक और शेर उन्हीं शायर का ये है कि ऐसी गज़ल सुना कि पड़े दिल पे कोई चोट, ऐसी गज़ल सुना कि पड़े दिल पे कोई चोट, ये क्या के बात बात पे फरहंग देखना, ये क्या के बात बात पे फरहंग देखना। प्रेजेंटेशन में और कम्युनिकेशन में इस बात का ख्याल हम सबको रखना चाहिए कि जो लैंग्वेज हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो ज़बान हम इस्तेमाल कर रहे हैं, वो सलीस होने के साथ साथ सादा भी हो, ताकि तरसील या कम्युनिकेशन जिस पर स्मिता राणे मैडम ने बात की वो आसानी से हो सके। कहीं कहीं ऐसा हो जाता है कि हम बहुत सादी ज़बान बोलने के चक्कर में, बच्चों तक पहुंचने के चक्कर में, वो हो जाता है जो अभी एक फ़िल्म के डायलॉग्स के साथ हुआ, हम कम्युनिकेट करने के चक्कर में फोहड़पन तक पहुँच जाते हैं, और कभी कभी ऐसा होता है कि हम शुस्ता सलीस ज़बान बोलने के चक्कर में अदख ज़बान बोलने लगते हैं, ऐसी ज़बान बोलने लगते हैं जहाँ हमारी बात कन्वे नहीं हो पाती, हमारी बात पहुँच नहीं पाती। तो उन दोनों से बचते हुए बीच का रास्ता हमको इख्तियार करना है, और वो जो है थ्रू प्रैक्टिस ही आता है, वो जो है इस तरह के वर्कशॉप्स उस दिशा में, उस डायरेक्शन में, उस समत हमारी रहनुमाई करते हैं, और आगे उस पर हमको प्रैक्टिस करनी होती है। तो जो वुड बी टीचर्स हैं उनके लिए ये बात कह रहा हूँ कि आपको इस पे बहुत प्रैक्टिस करनी है कि आपकी ज़बान क्लासरूम में और आपकी ज़बान एकेडमिक प्रेजेंटेशंस के दौरान ऐसी हो कि वो सादा होने के साथ साथ सलीस हो वो, और ख़ास तौर पर उसमें आप अक्सर वीसी सर को अगर आप प्रोग्राम्स के दौरान देखें तो सर को मैं बहुत गौर से ऑब्ज़र्व करता हूँ हर प्रोग्राम में, और अगर शेर गलत पढ़ दें आप तो आप देखिए सर जिस नज़र से आपकी तरफ, स्पीकर की तरफ देखते हैं, कभी शेर अधूरा या ऐसा शेर जिसमें जो है कुछ लफ्ज़ कम ज़्यादा हो गए। एक मरतबा गुफ्तगू के दौरान सर ने कहा कि अक्सर लोग यहाँ तजुर्बा कहते हैं, हालांकि वो तजुर्बा है। तो आप ऐसे लोगों के दरमियान आप उठ बैठ रहे हैं जहाँ ज़बान की बहुत सारी बारीकियों पर नज़र रखने वाले लोग भी होंगे। तो हमेशा ऐसा मत समझिए कि ज़बान बिल्कुल नहीं जानने वाले लोग ही आपके आसपास हैं, आपके आसपास ये अलग बात है कि वो उसअत ख़ल्बी की वजह से हमारी गलतियों को माफ़ करके आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन बात दरअसल ये है कि ज़बान को बहुत बारीकी से जानने वाले लोग हमारे दरमियान मौजूद होते हैं। तो प्रेजेंटेशंस में ख़ास तौर पर ख़्याल हमको इसका रखना है। ये बिल्कुल सही है कि हमारी ऑडियंस की सतह क्या है, हमारे सुनने वालों का मेयार क्या है, उनका लेवल क्या है, उसका ध्यान हमको रखना होता है, लेकिन उसके साथ साथ बहैसियत टीचर हमारा काम ये भी है कि उनकी उसी सतह को थोड़ा सा ऊंचा किया जाए, उनकी उसी सतह को थोड़ा सा उभारा जाए, थोड़ा सा आगे ले जाया जाए। तो हर मर्तबा टीचर जो है बच्चों की सतह पे जाके बात करेगा ये ज़रूर है,
लेकिन वहाँ से बच्चों को अपनी सतह तक लाने की कोशिश भी टीचर करता है। तो ये दोहरा काम हमको अपने प्रेजेंटेशंस में, अपने कम्युनिकेशन में करना होता है। और भी बहुत सारी बातें हैं, ख़ास तौर पर मुश्ताक पटेल साहब ने जो पूरा सेशन लिया, जो टूल्स इस्तेमाल करने की बात हुई, और आप देखेंगे कि कैनवा का जो टूल आया है, आप देखते हैं इतने अच्छे अच्छे प्रेजेंटेशंस उसमें बन रहे हैं, और उसमें जो विजुअल कम्युनिकेशन की सलाहियत है, आपको अंदाज़ा होगा अगर आप में से जो बच्चे कैनवा यूज़ करते हैं या जिन्होंने अब तक यूज़ नहीं किया है, तो मेरी दरख्वास्त है उनसे कि आज के इस सेशन के बाद आप उस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन्स में ज़रूर डाउनलोड कीजिए, आप अपने कंप्यूटर्स, अपने लैपटॉप्स से उसको इस्तेमाल कीजिए। आप देखेंगे कि इतने बेहतरीन, इतने अच्छे और इतने यूज़र फ्रेंडली तरह के टेम्पलेट्स आ गए हैं कि आपका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा बन सकता है। मैं एक बात आप लोगों को बताता चलूँ, थोड़ी सी खुदनुमाई, इसलिए कि ये जो आप CPDMT के जब प्रोग्राम्स के बैनर्स देखते होंगे या हैंडआउट्स देखते होंगे, स्टैंडीज देखते होंगे, तो सारे हम कैनवा में ही बनाते हैं, और चलते फिरते हम टीचर्स में से कभी अकबर साहब ने बना दिया, कभी मैंने बना दिया, ऐसा हम लोग कर रहे हैं आजकल। क्योंकि वो दौर के DTP ऑपरेटर को ढूंढा जाए, वो दौर के ग्राफिक डिज़ाइनर को ढूंढा जाए, तो वो दौर अब ख़त्म होता जा रहा है। टेक्नोलॉजी बिल्कुल फ्रेंडली और बिल्कुल आपके जो फिंगर टिप्स पर अवेलेबल टेक्नोलॉजी है, उसको अगर आप यूटिलाइज़ नहीं करेंगे, क्योंकि जो वुड बी टीचर्स हैं वो आपके बाद, आप जिस जनरेशन को पढ़ाने जाएंगे, हम आपको पढ़ाते हुए डरते हैं कि आप लोग ChatGPT वाले जनरेशन के लोग हैं। आपने जैसे ही सेमिनार का टाइटल आर्ट ऑफ प्रेजेंटेशन देखा, तो आपने ChatGPT से पूछ लिया कि इसमें क्या क्या पॉइंट्स इंक्लूड होने चाहिए, और आपने पूरा सेशन के दौरान दिन भर ये आप मुआजना करते रहे कि भाई ये पॉइंट आया कि नहीं आया, वो पॉइंट आया कि नहीं आया। तो आपके बाद वाली जनरेशन, जिस जनरेशन को आप पढ़ाने जाएंगे, वो और टेक्नोलॉजी से लैस होगी, वो और इन्फॉर्मेशन से मामूर होगी। तो इसलिए मेरा आपसे गुजारिश ये थी कि अपने आप को थोड़ा थोड़ा टेक्नोलॉजी फ्रेंडली भी बनाइए, टेक्नोलॉजी को यूज़ करिए, और ख़ास तौर पर उर्दू में ये जो हिचकिचाहट है कि ये सब इंग्लिश में मुमकिन है, कैनवा हम सिर्फ इंग्लिश में ही यूज़ कर सकते हैं, उर्दू में नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है, है ना। तो और यही चीज़ जो है आज के इस प्रेजेंटेशन का, आज के इस पूरे सेमिनार का टेक अवे होना चाहिए कि जो VC सर ने हमेशा अपनी तकारीर में ये बात कही है कि उर्दू वो हमारी कमज़ोरी नहीं है, उर्दू हमारी ताकत है। उर्दू जो है वो हमारी कमज़ोरी बिल्कुल नहीं है। आप चाहे ChatGPT इस्तेमाल करें, चाहे कैनवा इस्तेमाल करें, चाहे WPS इस्तेमाल करें, कोई भी टेक्नोलॉजी का टूल इस्तेमाल करें, आप सब जो है उर्दू में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर एक बार इस बात का के लिए शुक्रिया अदा करते हुए कि मेरे लिए फिर एक बार ये जो है ई सआदत बज़ोर बाज़ू नीस्त ताना बख्शत खुदाए बख्शिंदा वाली कैफियत है कि इन स्टॉलवर्ड्स के दरमियान मुझे बैठने और आपसे गुफ्तगू करने का मौका मिला। बहुत शुक्रिया। बेहद शुक्रिया समी सर। एक बात मैं भी बताऊं कि आज का जो ब्रोचर, इस प्रोग्राम का जो ब्रोचर था और जो सर्टिफिकेट है, मैंने कैनवा में ही बनाई है। एक साल पहले ही मैंने कैनवा में सीख लिया था कि कैसे बनाना है। और दूसरा, आपकी एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि ज़बान जो भी हो वो बहुत ही सिंपल और लूसिड हो, बहुत ही उसमें सादगी हो, ताकि हमारा जो कम्युनिकेशन है वो दूसरों को समझ में आ सके। ऐसा ना बोलें कि सामने वाले डिक्शनरी पकड़ के देखने लग जाएंगे क्या अल्फाज बोल रहे। तो बेहद शुक्रिया। अब मैं शेखुल जामिया सर के खिताब से पहले एक दो फीडबैक, आज के प्रोग्राम के फीडबैक जो कोई देना चाहते हैं उनसे रिक्वेस्ट करेंगे। भाग्यम मैम, डॉक्टर भाग्यम हाँ, और आकिफ हैदर भी है, कुछ कहना चाहते थे, आप आइए और अपने फीडबैक दीजिए। आके फैदर्स के बात शुरू करने से पहले मुझे बताइए, जितने टीचर्स लोग हैं जरा खड़े हो जाएं, कितने टीचर्स आज के पार्टिसिपेंट्स, रजिस्टर्ड पार्टिसिपेंट्स कितने टीचर्स हैं?
जो लोग टीचर्स हैं वो खड़े हो जाएं ताकि सर को मालूम हो कि कितने लोगों ने इसमें बाबतगी से पार्टिसिपेट किया है। ज़रा काउंट कर लीजिए, राबिया मैडम बता दीजिए कितने हैं। ओके माशाल्लाह, ठीक है, बैठिए, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया मैम। स्टेज पर तशरीफ़ फरमा शेखुल जामिया, मेहमान स्पीकर मोहतरमा स्मिता राणे, प्रोफेसर सिद्दीकी महमूद हमूद, प्रोफेसर समी अब्दुल समी साहब, प्रोफेसर मोहम्मद मुश्ताक अहमद पटेल साहब और डॉक्टर नाजली मैम और एंकर महसिना मैम का बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं। आज के प्रोग्राम का बहुत ही अदबन मुंशी सर से बहुत ही अदबन गुजारिश है कि माफ़ी के साथ टूटे फूटे अल्फाज के साथ आज के प्रोग्राम के एक फीडबैक के तौर पर टूटे फूटे अशारों की पेश खिदमत है, जिसका अनवान है आज़ाद नज़्म है सर, जिसका अनवान है मुस्तकबिल के चराग। मुस्तकबिल के चराग, सिद्दीकी साहब की मेहनत को सलाम है, सिद्दीकी साहब की मेहनत को सलाम है, मुशाहिद मुश्ताक साहब की मोहब्बत को सलाम है, सिद्दीकी साहब की मेहनत को सलाम है, मुशाहिद मुश्ताक साहब की मोहब्बत को सलाम है। कि इनकाद प्रेजेंटेशन आर्ट प्रोग्राम का, कि इनकाद प्रेजेंटेशन आर्ट प्रोग्राम का अदा करते हैं शुक्रिया नाजली महसिना मैम का, कि इनकाद प्रेजेंटेशन आर्ट प्रोग्राम का अदा करते हैं शुक्रिया नाजली महसिना मैम का। महमूद सिद्दीकी लेक्चर कम डेमोस्ट्रेशन करके बताए किस तरह टॉपिक को प्रेजेंट किया जाए, अपने आप को कैसे संवारा जाए, लिबास आजमुदा पहना जाए, वॉइस में मॉडुलेशन रखा जाए, ऐसे बोलो जैसे फतह किया जाए, वक्त की पाबंदी भी किया जाए। महमूद सिद्दीकी लेक्चर कम डेमोस्ट्रेशन करके बताए किस तरह टॉपिक को प्रेजेंट किया जाए, अपने आप को कैसे संवारा जाए, लिबास आजमुदा पहना जाए, वॉइस में मॉडुलेशन रखा जाए, ऐसे बोलो जैसे फतह किया जाए, वक्त की पाबंदी भी किया जाए। मुश्ताक साहब ने बताया कैसे टेक्नोलॉजी का सहारा लिया जाए, स्लाइड कैसे बनाया जाए, किस तरह अहम पॉइंट्स को रखा जाए, ऑडियो वीडियो लिंक्स को शामिल किया जाए, मश्क को और मश्क किया जाए, प्रैक्टिस को आदित बनाया जाए, सामईन को समझा जाए, नज़र को नज़र से मिलाया जाए और कमज़ोरी को मजबूती बनाया जाए। मुश्ताक साहब ने बताया कैसे टेक्नोलॉजी का सहारा लिया जाए, स्लाइड कैसे बनाया जाए, किस तरह अहम पॉइंट्स को रखा जाए, ऑडियो वीडियो लिंक को शामिल किया जाए, मश्क को और मश्क किया जाए, प्रैक्टिस को आदत बनाया जाए, सामईन को समझा जाए, नज़र को नज़र से मिलाया जाए और कमज़ोरी को मजबूती बनाया जाए। फिर मेहमान स्मिता ने दिखाया बचपन का टेलीफोन, फिर मेहमान स्मिता ने दिखाया बचपन का टेलीफोन, बनाते थे हम सब कम्युनिकेशन का टेलीफोन, क्या होता है मोड ऑफ कम्युनिकेशन, कैसे होता है मेथड ऑफ कम्युनिकेशन, कैसे करें फॉर्मल व इनफॉर्मल कम्युनिकेशन, बताइए कैसे बनाएं कम्युनिकेशन को एक बेहतर कम्युनिकेशन। मोहतरमा स्मिता ने, मेहमान स्मिता ने दिखाया बचपन का टेलीफोन, बनाते थे हम सब कम्युनिकेशन का टेलीफोन, क्या होता है मोड ऑफ कम्युनिकेशन, कैसे होता है मेथड ऑफ कम्युनिकेशन, कैसे करें फॉर्मल व इनफॉर्मल कम्युनिकेशन और बताइए कैसे बनाएं कम्युनिकेशन को एक बेहतर कम्युनिकेशन। तमाम असातिज़ा का शुक्रिया अदा करते हैं, तमाम असातिज़ा का शुक्रिया अदा करते हैं जो हमें वक्त वक्त पे मौका अता करते हैं, सबके हुनर की पहचान करते हैं, मुस्तकबिल के चिराग रोशन करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया साहब। अस्सलाम वालेकुम, शख्सियात पर तशरीफ फार्मा माजीज और हाजरीन। आर्ट ऑफ टीचिंग, टीचिंग इज लाइक एनी ट्रूली ह्यूमन एक्टिविटी, इट एमर्जेस फ्रॉम वंस ओन इनवर्डनेस फॉर बेटर आर वर्स। एज आई टीच आई प्रोजेक्ट द कंडीशन ऑफ माई सोल ऑन टू माई स्टूडेंट्स, my subject and our way of being together. The art of teaching, it is the ability to orchestrate the delicate and melodious strings of classroom dynamics, student expectations into the teaching learning situation to fine tune the learning process. It is a unique experience
both to the learner and the teacher, famously called the teacher-student duet or signature. Every teacher has a unique way of realizing the subtle threads and learn to weave the threads into a unique plan, the customized design of the designer. The teacher, while the science of teaching, decides and describes the velocity of how a teaching process should travel. Art of teaching suggests the unique path teaching and learning unfold. In this way, every teacher has his own signatory, the style of teaching. Here we are enjoying every day in a Department of Education and Training, our new faculty selected by Vice Chancellor Sir Dean. We are very, very thankful and enjoying our Urdu classes and enjoying the classroom and enjoying the learning of Urdu and enjoying the every activity in the department. And I am very much impressed by Vice Chancellor. Earlier I worked in Usmania University. It's a lot of departments, but Vice Chancellor will attend only few. Here I can recognize and I am very, very happy to see the presence of the Vice Chancellor. So many educationists, there are very few well-known names in education which equates the like of Jean Piaget, Vygotsky and our Rabindranath Tagore and Jiddu Krishnamurti. So all these philosophies are making the student thinking in a classroom. So learning, it takes place. Learning, when truly we are learning, so we became teacher, and the greatest teacher will become and greatest artist. Thank you for giving this opportunity. Thank you, Mohsina Madam and all organizers. Every day we are enjoying. Thank you so much, sir. थैंक यू सो मच भाग्या मैम, आप बहुत अच्छा इमोशनली अपना जो भी फीडबैक था पूरा फीडबैक दे दिया, थैंक यू सो मच. अब मैं ना आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट मिसेस स्मिता रानी मैम, शी विल गिव हर फीडबैक अबाउट द टुडेज प्रोग्राम. प्लीज़ मैम. Good afternoon again, and my special thanks to Vice Chancellor sir, because we met maybe a month ago in US Consulate, and I never thought that within a month I'll be here. And I met Dean sir last week, and I'm here within maybe 4 or 5 days. And I thank you, all of you, for showing that confidence and trust in me to be maybe some contributor for this seminar. Before I came here today, I was really confused. I didn't know what to expect, what kind of response I will get, how people are going to receive me, and how my presentation is going to be. But it is such a beautiful campus, full of humble people, humble professors, humble students. Everybody is hungry to learn something new. Everybody was focused, you know, and when you have such a beautiful audience who want to learn something, there's thirst to learn something, as a presenter, it becomes like a more fun to be a presenter. And I kind of spent the whole day here, and I never felt like an outsider, absolutely not an outsider. So I'm willing to come again and again and again to do various presentations and be with you guys. So let me go back to the program. Morning when I was actually delivering the lectures and my other guests were delivering the lecture, it was so nice to see everybody was focused. Everybody was focused. And the best thing is nobody's phone rang. Nobody's phone rang. And that is a compliment to all of you, because otherwise if we go to some place, I'm pretty sure people are on their phone, or they just talk secretly, or they go out and talk. Nothing like that has happened. I was monitoring that one point actually. There was a
focus, there was like a body language, there was a head nods, there was expressions from everybody. Oh yeah, we can do that like this also. Oh, maybe I don't know this, I might have to learn this. And from my first two speakers, I also got to learn a lot, so I made few notes for me. I didn't know that there was so many professors here, like how many 19 professors we saw just now, and my heart is doing this now, okay? But what I would suggest is, you whatever you have learned today, now you need to practice. It's not that you go out of this room and you just forget everything. So the person has to learn every day, improve everything, sharpen your skills. So whatever is there, whatever you're learning, that is an addition to your existing skills. So keep learning, keep sharpening, and keep sharing your skills with somebody else, because this is for the students. Students will think, oh, we know this app, we know that, that software. But you have to remember, your professors are a little older than you. So they might not be good in picking up the technology. So there is no harm in teaching them the technology. And same thing is applied to the professors also. If you don't know something, there is no harm in learning from your students. So it's kind of it's going to create a beautiful bond. So let's move ahead from there. Teach each other, be there for each other. And so I would wish you all the best for your sharpening your skills. And I would like to see some of you, the TEDx speakers. I would like to some of you be a part of the Toastmasters. Or you might have your own oratory club on campus. So good job. And I'm really happy. I'll be going from here with a very, very positive feeling. Thank you, sir, again for inviting me here. Thank you so much, Mrs. Smita Rani ma'am. Really, we have thoroughly enjoyed your presentation, and we are very, very happy with your feedback, because aapne jis tarah hamari tareef ki, usse aapki mohabbat chalakti hai. Bahut bahut shukriya. Aap main apne izzat maab, Ali Janab, Professor Ainul Hassan Sahab, Sheikh Ul Jamia ko madhu karti hoon ki wo aaye aur chand kalimat pesh kare. Shukriya, Mohsina ji, Professor Mahmood Siddiqui, Sami Sahab, Smita ji, Mushtaq Sahab, colleagues, girls and boys. मेरा सब्जेक्ट ही नहीं है तो मैं बोलूं क्या. देखिए, आदाब सोहबत और आदाब सुखन, बड़ी किताबें हैं इस पर, फारसी में हैं, अरबी में हैं, उर्दू में हैं, तराजिम हैं. ये जो गुफ्तगू है, जहाँ बहुत सारे तकल्लुफात भी हैं, अगर तकल्लुफ न हो तो मिर्ज़ा गालिब कहते हैं कि हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़ गुफ्तगू क्या है. लेकिन आप बहुत सारी सोसाइटीज़ में जाएंगे जहाँ तू बड़े प्यार से बोला जाता है ना. अब पंजाबी जो तुसी कहता है, वो तुसी है, वही तू का ही है, एक्सटेंडेड फॉर्म है तुसी. तो तू में भी कहीं ना कहीं खूबसूरती पैदा हो सकती है. अभी जिनको आप अल्लाह कहते हैं, भाई प्रॉपर नाम है अल्लाह के अलावा, वहाँ आप नहीं कहते, तू कहते हैं. वहाँ पर एक रिश्ता अलग है बंदे का खुदा से. खुदा तो मैं कहूँगा तो खुदा तो बहुत सारे होते हैं, बड़े तरीक़े के खुदा होते हैं, मगर अल्लाह से उसके बंदे का रिश्ता, वहाँ तू ही इस्तेमाल होगा.
अंदेशा किस बात का है? तुम से या आप से, आप लोग भी हो सकता है और तुम लोग भी हो सकता है। इसीलिए तू जो है तू लोग नहीं हो सकता, इसे सिंगुलर में रहेगा, इसलिए कि वो वाहिद है। और जो तौहीद के उसूल हैं वो यही हैं कि उसे वाहिद समझा जाए, शरीक ना समझा जाए। तो जब शरीक नहीं है तो तू है। इसीलिए अंग्रेज़ी में जब भी ट्रांसलेशन उसका होता है तो दाऊ कहते हैं, दाऊ आर्ट है ना। हमारी जो तहजीब है, ये गंगा जमनी कहाँ से है? आपने मुझ कुछ कहा था गंगा जमनी अभी कहा था कुछ, ये गंगा जमनी है वहाँ कुछ और मारे का है। वहाँ पर जो गुफ्तगू है, एक साहिबा थी जिन्हें अंग्रेज़ी के अल्फाज इस्तेमाल करने का बड़ा शौक था और वो उर्दू के साथ अंग्रेज़ी के अल्फाज इस्तेमाल करती थी और वो पड़ोस उड़ोस की बराबर यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, जैसे होते हैं घरेलू औरतें, उनका मन कहाँ अपने घर में लगता है। वो साहब बड़ी मशहूर थी, खैर वो थोड़ी बहुत अंग्रेज़ी भी बोल देती थी, उनका जज्बा था कुछ अंग्रेज़ी के अल्फाज इस्तेमाल करने का ताकि दूसरों को इम्प्रेस कर सकें। एक दिन आई एक साहब, अबुल हसन साहब थे, तो उनकी बालकनी में उन्होंने देखा कि कुछ कुर्सियाँ, कुछ मेज़, कुछ सोफ़ा पड़ा है तो, और बारिश हो रही है। तो उन्होंने आके उन अबुल हसन साहब से कहा कि ए अबुल हसन, तुम्हारा नेचर ख़राब हो रहा है। तो ये जो ज़बान है ये भी अजीब तरह से काम करती है। देखिए मैंने आपसे तो फर्नीचर तो नहीं कहा था, लेकिन आप समझिए ये कुदरत है ज़बान के अंदर, जो ज़बान समझा देती है। एक साहब ने, याद आ गया मुझे, वो एक किताब है शुरू की जो फ़ारसी की किताब है जिसमें इबारत जब लिखी जाती है तो हिकायात हैं उसमें, उसमें एक हिकायत है लिखी हुई है, उसका नाम है गुलजारे दबिस्तान, हो सकता है बहुत सारे लोगों ने पढ़ी हुई है। उसमें एक शख्स के पास एक तोता था, उस तोते को उसने रटा दिया था दरिंचे शक, यानी इसमें क्या शक है। वो तोता हर बात पे इसमें क्या शक है यही बोलता था। उसने सोचा इसको बाजार में बेचा जाए, ले गया, एक ख़रीदार आया, उसने उसकी 100 दिरहम कीमत लगाई। तो उसने तोते से पूछा, क्या तुम 100 दिरहम के लायक हो? उसने कहा, इसमें क्या शक है। बड़ा खुश हुआ, उसने फौरन निकाला 100 दिरहम और ले गया ख़रीद के। अब वो घर ले गया तो हर बात जो तोते से कर रहा है वो वही कह रहा है, इसमें क्या शक है, इसमें क्या शक है, इसमें क्या शक है। तो उसने घबरा के कहा, अरे मैं बिल्कुल उल्लू था कि जिसको खरीदा, उसने कहा इसमें क्या शक है। देखिए ये हमारी तरफ गंगा जमनी जो है, जब भी आज तो इतना रिवाज हो गया, ये गलतुल आम है, ये गलतुल आवाम है। गलतुल आम ज़बान के अंदर एक्सेप्ट एक्सेप्टेड है, मान लिया जाता है। तख्त कह रहे हैं आप, तख्त को ठीक है, कोई आदमी ज़ुबान कह रहा है, कोई ज़बान कह रहा है, कोई बुलंदी कह रहा है, कोई बुलंदी कह रहा है, मान लिया जाए, मुझे एतराज़ नहीं है। वो जो आप तजर्बा और तजुर्बा और तजुर्बा सब बोल रहे हैं उस पर एतराज़ नहीं, लेकिन ये अरबी का लफ्ज़ है, चूँकि इसके साथ
ज़बर ज़ेर से हम फ़ायदा नहीं उठा सकते और या कुछ कह नहीं सकते। मोहब्बत अरबी का लफ्ज़ है, मोहब्बत नहीं कह सकते, लेकिन ईरानी कहते हैं मोहब्बत। आपकी ज़बान सामने वाले को काफ़ी असर करती है, किस ज़बान में। ज़रूरी नहीं कि आप अंग्रेज़ी बोलें, टूटी फूटी अंग्रेज़ी बोलने से फ़ायदा क्या है, अपनी ज़बान बोल बता के गुफ्तगू कीजिए और वो हो जाए। लखनऊ में जो अवध की ज़बान है, वहाँ हमेशा बोलने के लिए तोते का इस्तेमाल होता था कि तोता बोलता है, इंसान बात करता है, गुफ्तगू करता है, ये वहाँ का रख रखाव था। मगर आज सब जहाँ जाइए वहाँ मैं बोला तो बोला, वो बोला तो बोला, क्यों? ये ज़बान हो गई है, अब यह आम हो गया है। अब कोई भी, चाहे वो जानवर हो, परिंदा हो या इंसान हो, सब बोल रहे हैं, इतना आम हो गया है। आप देखिए, मुद्दुआ था लफ्ज़, अरबी का लफ्ज़ है मुद्दुआ, ख्वाहिश के मानी में है मुद्दुआ, है ना, वो मिर्ज़ा गालिब ने इस्तेमाल भी किया है, काश पूछो कि मुद्दुआ क्या है, है ना। अब वो मुद्दुआ जो है वो बिगड़ते बिगड़ते आज मुद्दा हो गया, देख रहे हैं, मुद्दा इशू को कहते हैं। मुद्दा क्या है, आपका मुद्दा क्या है, कोई ख्वाहिश नहीं समझ रहा, आपकी ख्वाहिश क्या है यहाँ पर किसी की नज़र नहीं है, अब मुद्दा क्या है, इशू है, आम हो गया, अब इसको आप नहीं ले जा सकते, पीछे नहीं ले जा सकते, मुड़ गया, वो ज़बान का हिस्सा हो गया। बहुत सारे ऐसे जमाउल जमा लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना, जज्बातों, भैया ये जज्बातों क्या है, जज्ब से जज्बात, जज्बात से जज्बातों, जमाउल जमा ये हो रहा, ये है जो ज़बानों पर आ गए, अब इसे आप कहाँ मिटा सकते हैं। ये जो इंटेलिजेंस का आपके लिए जो सब्जेक्ट रहा है, मुझे समझ में आ रहा है, इसका बहुत हिस्सा है कि जो यहाँ तक आता है, इसको बरूए कार लाना बहुत ज़रूरी है, और इसमें बर्जस्तगी होनी भी बहुत ज़रूरी है, बर्जस्तगी ज़रूरी है। अगर बर्जस्ता नहीं है, आपने देखा होगा कि वो लोग बहुत कामयाब हुए फिल्मों में भी कि जिन्होंने बर्जस्तगी को रखा, इसमें इंतज़ार नहीं देखना है कि सामने वाले का डायलॉग ख़त्म हो तब हम शुरू करें, यानी बीच में आपको सेकंड्स का भी गैप नहीं मिलेगा और यहाँ से उसको डिलीवरी हो रही है। बहुत कम आर्टिस्ट हैं और ये ऐसे आर्टिस्ट बहुत कामयाब हुए, उसमें बेहद कामयाब हुए, और ये कमाल जो था वो कुछ ऐसे लोगों का था, जैसे जॉनी वॉकर के बारे में कहते हैं, वो इतना टाइम का इतना सुटेबल मौका रखता था कि वो आप इधर उधर नहीं हो सकते, उसके अंदर बिल्कुल इन्वॉल्व हो जाता था। ये जो टाइमिंग है और जो डिलीवरी है गुफ्तगू के अंदर, इसकी बड़ी अहमियत है, इसमें आप, और इसमें सादगी भी रखनी चाहिए। आज आप यहाँ जो फरमा रहे हैं कि मुअज्जज भी कहा आपने, आली जनाब भी कहा, है ना, घरों के अंदर ये इस्तेमाल नहीं होता, आली जनाब अब्बा साहब सलाम कौन कहेगा, नहीं होगा, है, और अक्सर तो होगा ए अब्बा, वो भी गलत है, इसे कि एक तहजीब का जो रुख है वो अपनी जगह होना चाहिए। लेकिन पुराने ज़माने में ये था, अम्मी जान, अब्बा जान, जान लगा देते थे, आज कौन जान लगा रहा है
ये अंदाज़े गुफ्तगू जो था वो बड़ा खूबसूरत था, लेकिन तकल्लुफात उसमें पैदा होने लगे। तकल्लुफात में बहुत सारी चीज़ें बिगड़ने भी लगीं, है ना। कहा यह गया कि दो भाई हैं तो आपस में दोस्त रहें, भाई बहन हैं तो आपस में दोस्त बन के रहें, न ये कि एक गैप रहे और एक हिजाब रहे उनमें, वो माहौल के लिए बहुत अच्छा नहीं है, इसीलिए उसको ज़रा सा मिटाने की कोशिश की गई। लेकिन यहाँ मैं बात कर रहा था इस इंटेलिजेंस की कि जहाँ इस्तेमाल होता है गुफ्तगू में, मैं आपको बताऊँ मिर्ज़ा गालिब 9-9.5 बरस के थे। अम्मी मिर्ज़ा गालिब ने अक्सर लिखा है, मीर को याद किया है, हैं रेख्ती के तुम ही उस्ताद नहीं हो गालिब, सुनते हैं अगले ज़माने में कोई मीर भी था तो मीर को याद किया है ना। तो इनकी ख्वाहिश में मीर भी दिल्ली में और गालिब भी दिल्ली में। मीर पहले आगरा में थे, फिर वहाँ से दिल्ली आ गए। ये गए मीर से मिलने, सादा आदमी था मीर, और मीर ऐसा आदमी था कि जो बहुत शाइस्ता अल्फाज के साथ शायरी कर लेते। वली दक्कनी और कुली कुतुब शाह की शायरी का उसके मीर के ऊपर असर था। सिंपलिसिटी, इश्क ऐ मीर भारी पत्थर है, कैसे तुझ नातवां से उठता है। इतने इतने सिंपल, जिंदगी एक हुबाब की सी है, जिंदगी एक हुबाब की सी। बता, आप सोचिए, ये सरहाने मीर के आहिस्ता बोलो, अभी टुक रोते रोते सो गया। सख्त काफिर था पहले जिसने मीर मजहबी इश्क इख्तियार किया। अब मैं पढ़ता चला जाऊंगा, आप सादगी देखते रहिए उसके अंदर, है ना, बड़े बड़े सादगी से। गालिब गए मिलने, इम्प्रेस बहुत थे मीर से। मीर को ऐसे देख रहे थे, पूछा साहबजादे क्या देख रहे हो। कहा मैं तो बस शायरी देख रहा हूँ इस शायर के अंदर। क्या तुम भी शायर हो? हाँ, कुछ टूटा फूटा कह लेता हूँ। 9.5 साल का लड़का टूटा फूटा कह लेता हूँ। उनका अच्छा मेरी शायरी समझते हो? कहाँ, वो शेर आपका, सिर्फ एक शेर नहीं पूरी गज़ल याद है। मीर कह रहे ये 9.5 बरस का लड़का इतनी ऊंची ऊंची बात कर रहा है, का टेस्ट करो इसका। उसका टेस्ट किया उन्होंने, उन्होंने कहा अच्छा ऐसा है, मैं एक मिसरा दे रहा हूं, तुम इस मिसरे पर एक मिसरा लगाओ, और इतना भद्दा मिसरा दिया मीर ने गालिब को कि आप भी सोचेंगे। वो कहा तुम मुझे अपने दुरे गोश दिखाया ना करो। देखिए, कानों में दुर पहनते थे लोग, आज भी बहुत सारे लोग पहनते हैं, मन्नती होते हैं या क्या होते हैं, लेकिन एक ज़माने में इसकी पहचान ये थी कि ये हल्का बगोश कहलाता था। हल्का बगोश का मतलब कानों में दुर, तो इससे ग़ुलामों की पहचान होती थी। जिस रंग का ये पहने हैं, पर्ल पहने हैं, दुर कहते हैं पर्ल को, जिस कलर का है वो पता लग जाता था कि फला का गुलाम है ये, आगे समझ में। लेकिन उसके बाद शायर ने कहा कि तुम्हारे हल्का बगोशों में एक मैं भी हूं, पड़ा रहे ये सुखन कान में गोहर की तरह। मीरनीस ने कहा पड़ा रहे ये सुखन कान में गोहर की तरह, तुम्हारे हल्का बगोशों में एक मैं भी हूं। हल्का बगोश का मतलब है कि जो करीबी हैं, जो नदीम हैं, जो साथी हैं उनमें, मतलब अब ग़ुलाम का कॉन्सेप्ट ख़त्म हो गया, अब साथी का आया इसी हल्का बगोश से। वक्त के गुज़रते ही चीज़ें में ख़त्म होने लगती हैं। तो उन्होंने कहा तुम मुझे अपने दुरे गोश दिखाया ना करो। अब आप सोचिए गालिब के सामने, और गालिब की बर्जस्ती की देखिए, मतलब इसको कहते हैं इंटेलिजेंस।
के बेमानी मिसरे को मानीदार बना देना ये कमाल की बात है। तुम मुझे अपने दुरे गोश्त दिखाया ना करो। आपको मालूम है इसको कहते हैं लू लू, पर्ल को अरबी में कहते हैं लू लू, लामवाओ हमजा, लामवाओ हमजा, लू लू, लू लू वल मरजान है ना, मरजल बहरान यल तकियान, ये सब आया ना आपने देखा होगा उसमें, ये कुरानी मामला आपके नहीं, लू लू वल मरजान। उसी तरह जो हाफिज होंगे वो पढ़ेंगे लू लू, लू लू नहीं पढ़ेंगे, लू लू है ना, अभी तो लू लू वो भी मॉल भी खुल गया है। अरे यार तुम लोग इतना जानकार हो, अच्छा बेटे हम ही जानते हैं। ठीक है, तुम मुझे अपने दुरे गोश दिखाया ना करो। गालिब ने कहा मैं हूं बच्चा, मुझे लूलू से डराया ना करो। आप देख रहे हैं ये इंटेलिजेंस आदमी का, कयामत का। तो आदमी जब अपने बचपन से ही इतना इंटेलिजेंट हो और इतना ओपन गुफ्तगू करने वाला हो, कौन रोकेगा उसको। आप अपनी जबानों पर कुफल लगा के मत रखिए, ताला मत लगाइए, खुलिए, सामने आइए। हो सकता है कि आप गलती करें, लेकिन दूसरी तरफ इसकी इस्लाह भी हो जाती है, खुद आप ही इस्लाह कर लेते हैं उसकी। जब कहीं देखते हैं कहते नहीं ये हमने इस्तेमाल, ये मौरिद सही नहीं था, इसको यूं इस्तेमाल करना चाहिए था। ये रख रखाव है। अब रह गया गंगा जमुनी मामला। हमने नया अदब, नई नसर, नई गज़ल, सवाल ये है, हैं? आपने हाइब्रिड से, आजकल आम की फसल है, मालूम है साहब एक शाख काट के जो शाख बेनिशान की थी उसमें जो है मैं हमने ले आके हिमायत में लगा दी, तो शाख लगाई, अब उसमें जामुन तो फलेगी नहीं, आम ही तो फलेगा। हो सकता है कि हाइब्रिड में कोई और बन जाए, कोई मलिहाबाद का होगा तो मुझे बताएगा कि वहाँ कितने हाइब्रिड्स हैं, है कि नहीं। ये तो होगा वही, ऐसा नहीं है कि वो फल जो है वो अमरूद का बन जाए, आम ही होगा, हजार तरह के आम हैं। अब ये जो जबान है, ये जबान आप इसके ऊपर जितने भी शाखें लगा लीजिए, इसको काटिए, उसको काटिए, इसको बनाइए, उसको छांटिए, ये सब करने के बाद रहेगी तो वो जबान ही। गंगा जमनी, हमने गंगा और जमनी कहा, जमुना और गंगा के लिए है, उसको हिंदी में कहेंगे तो यमुना है, आप कह रहे हैं जमुना है, क्यों भाई। गंगा को अंग्रेजी में कह देंगे गैंजेस कह देंगे आप, लेकिन उसका पानी तो वही रहेगा, बहाव तो वही रहेगा, उसको जिस तरह से आप कह दीजिए। यही जबान है, जबान अपने फ्लो के साथ चलती है, और अदब जो है वो उसके साथ साथ लगा हुआ होता है, इससे कि वो समाज का आईना है, आईने को दिखाता है, एक्सप्रेशन जबान के थ्रू होता है उसका। अब आप देखिए बहुत सारे लोग हैं जो उसके अंदर इनोवेशंस करते रहते हैं। एक शायर ने, उसी गंगा जमनी शायर ने कहा कि वो जिसके साथ बहुत दूर मुझको जाना था, सुलूक उसका मेरे साथ ताजेराना था। भाई ये कोई नया ख्याल तो है नहीं, हम जिसके साथ चले थे उसी ने हमें लूट लिया, जो कारवां का मालिक था, काफिला सालार था, वही लुटेरा था। अभी कोई ख़ास बात है इसके अंदर? कोई ख़ास बात नहीं है। वो जिसके साथ हम बहुत दूर मुझको जाना था, सुलूक उसका मेरे साथ ताजेराना था, ये हो गया। बात तो नई वहाँ होगी जो गुफ्तगू में आपको, ये इंटेलिजेंस है,
अब आप जब गुफ्तगू करें तो कहें, अरे वो जिसके साथ बहुत दूर मुझको जाना था वो ताजिर नहीं था, तब ना बात बनेगी। सुलूक उसका मेरे ताजिराना नहीं था, दोस्ताना था। ये अलग बात पैदा हो गई, ये वक्त के साथ जैसे जैसे मिजाज बनता है जबान उसको एडॉप्ट करती जाती है। ज़रा मैं रात कुरेदूँ तो कुछ सुराग लगे, यहीं कहीं पे मेरा भी गरीब खाना था, लो अभी ठीक है, राख में अपना मकान ढूंढ रहे हैं, ढूंढिए आप, ये कोई नई बात तो है ही नहीं, है ना। लेकिन अगर आप कहें कि राख कुरेदी तो पूरा नया नया मकान मिल गया हमें, उसमें बात है भाई, वहाँ आइए आप, अगर कुछ कह सकते हैं तो कहिए, ताकि इम्प्रेस करे। दूसरा वाला पूछे कि ये कैसे हो सकता है, कहना हो के नहीं सकता है, हमारे पे जिन है भाई। जिन भी तो कोई चीज़ आपके दिमाग में है, बगैर जिन के तो है ही नहीं, आप है कहीं ना कहीं बैठा हुआ है। वो गए थे ना कि वो गए एक समंदर के किनारे और एक साहब बहुत घबराए हुए गुर्बत में उसमें परेशान टहल रहे थे, एक कहीं वहाँ पर तरबूज पड़ा था वो ठोकर लग गई उनको, फट गया तो जिन निकल आया। उसने जिन ने कहा तुमने बड़ा कर्म किया मेरे ऊपर, बरसों से मैं यहाँ पड़ा था, किसी ने फिक्र नहीं की, तुमने मुझे निकाल दिया, अब तुम मांगो जो भी मांगते हो। अब बम्बई के समंदर के किनारे का वाक़िया है। तो उसने कहा यार मैं तुमसे मांगूं वो दे दोगे, कहना हाँ, कहना यार बम्बई में एक मकान दे दो है? तो जिन ने एक शेर पढ़ा और कहा कि गमे हयात की ये सख्तियां न सहते हम, मकान जो होता तो तरबूज में न रहते हम। वक्त बदला, ज़िंदगी बदली, चीज़ें सोचने के अंदाज भी बदल गए, है ना। ये है रख रखाव, इंटेलिजेंस जो है अडॉप्ट कीजिए। मुश्ताक साहब कहेंगे कि मशीन का इस्तेमाल कीजिए, फेंकिए, लाइब्रेरी में किताबों का इस्तेमाल कीजिए। देखिए मैं आपको यही कह रहा हूँ, ये दोनों आँखों में कैटरेक्ट का ऑपरेशन करवाया हुआ है, ये जो जिससे मैं देख रहा हूँ जो लेंस लगे हैं ये सब आर्टिफिशियल हैं, मेरे नहीं हैं। हो सकता है कि सवाल हो जाए, सबसे पहले फरिश्ते आके पूछे कि तेरा अल्लाह कौन है, तो मैं उससे पहले ये बता दूं कि मेरी आँखों से बारे में पूछो कि अब मेरी हैं कि नहीं है। अरे भाई ये है ही नहीं, आर्टिफिशियल चीज लेके जाऊंगा। है फायदा है भाई, आज की एडवांस जो नहीं ना कैसे उन्होंने लगा दिया, और मैं देख रहा हूँ, और चश्मे की भी ज़रूरत नहीं, वो तो मैं फैशन के लिए लेके चलता हूँ ताकि लोग समझें ये है ना, और आँखों को बांधना भी है। ये जो वक्त है ये बड़ी तेज़ी से जा रहा है, और इसके अंदर आप सिर्फ एक टुकड़ा निकाल के देखेंगे जिंदगी नहीं मिलने वाली है। एक चैप्टर को किताब से निकाल लेंगे तो आपकी किताब समझ में आने वाली नहीं, पूरी किताब जिस दिन आप ख़त्म करेंगे एक कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ जाएगा कि मैंने पूरी किताब पढ़ी और पूरी किताब को मैं दोबारा से बयान कर सकता हूँ। लोग रहे हैं ऐसे जिन्होंने कहा है, फिराक गोरखपुरी ने उसी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के अंदर जहाँ से मैंने ग्रेजुएशन किया, मैंने सुना है उनका, उन्होंने कहा इंग्लिश डिपार्टमेंट, इंग्लिश के प्रोफेसर थे फिराक गोरखपुरी, उन्होंने कहा शेक्सपियर का दीवान जला दो मैं फिर से लिखूँगा। मतलब इस हद तक आदमी ने शेक्सपियर को पढ़ा हुआ था। जरा ऐसे लोग मिलेंगे जिनको इबारतें याद हैं, आप उन्हें रेफरेंसेस मत दीजिए, वो सफ़ात भी बता देंगे कि ये सफ़ा 34 के ऊपर ये लिखा हुआ है।
एक चीज़ और जो मेरे अपने तजुर्बात के अंदर है, हज़ार किताबें पढ़ने के बाद हज़ार किताबें आपके साथ नहीं रहती, हज़ार किताबें पढ़ने के बाद हो सकता है 10 किताबें आपके आगे पीछे घूमती रहें, और ये 10 किताबें आपकी रेफरेंस होती हैं। आप पलट के उस किताब को देखते हैं कि ये क्या कह रही है किताब, और मैंने उसको पढ़ा हुआ है और इसमें कहाँ है। यकीन जानिए यही 10 किताबें आपको 10 इल्म की 10वीं मंजिल तक ले जाएंगी। याद रखिएगा, इनको प्रिजर्व कीजिए अपनी पर्सनल लाइब्रेरी में, हमेशा उनको देखिए, आइए उठाइए देखिए, ये आपकी ज़िंदगी के साथ रहेंगी, सरमाया रहेंगी, लेकिन आपकी पसंद के ऊपर है, आप किस किताब को पसंद करते हैं। मेरी बात सुन लीजिए, अभी तक आप उसकी काउंटिंग कर लीजिए कि किस किस किताब ने आपको नफ़ा पहुंचाया है, उनकी फहरिस्त बना लीजिए और देखिए कि ये 10 किताबें आपके साथ हैं कि नहीं हैं। आपके रूम पर आप जहां जा रहे हैं उन किताबों को बांध के अपने साथ समेट के ले जा रहे हैं, क्यों ले जा रहे हैं, इससे कि आपके वो रफ़ीक़ सफ़र हैं। इनको अगर सफ़र में साथ रखा, ज़िंदगी में कभी भी पछतावा नहीं होगा, और ये आप नहीं सोच पाएंगे कि हम महरूम हैं, महरूम नहीं होंगे आप। आपके लिए यही नदीम, यही मुतरिब, यही आपको म्यूज़िक देंगे, यही आपको सुलाएंगे और यही आपको जगाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर। हमारे वाइस चांसलर सर के बारे में मेरा भी ओपिनियन है, इस ऑडिटोरियम में जितने हम अपने रजिस्ट्रार साहब का इस्तकबाल करते हैं कि वो बहुत इम्पॉर्टेंट मोमेंट पर तशरीफ़ आए हैं, अपनी इतनी मशगूलियत के बावजूद वो आए हैं। तो मैं गुफरान बरकाती सर से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो एक सैपलिंग सर को पेश करें। वाइस चांसलर साहब के बारे में मैं एक बात ये कहना चाहती हूँ कि सर कोई भी मौका हो, कोई भी मौजू हो, कोई भी महफिल हो, तो वो उनको बोलने का ऐसा फ़न अल्लाह ताला ने नवाजा है कि वो कुछ भी बोलते हैं वो मज़ा आ जाता है, हमें सुनने में मज़ा आता है और लगता है कि सुनते रहें। और इसी को ये जो है बेहतरीन मिसाल है द आर्ट ऑफ प्रेजेंटेशन की। तो अब बहुत ताखीर हो रही है जी, तो सब लोग अपने सर्टिफिकेट के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, तो हम एक एक करके पहले फैकल्टी के सर्टिफिकेट। तो पहले फैकल्टी, हमारी फैकल्टी जो आज के पार्टिसिपेंट हैं सेमिनार, आज के जो सेमिनार का वर्कशॉप जो कि द आर्ट ऑफ प्रेजेंटेशन पर मुनक़द किया गया था, मैं एक एक करके नाम लेती हूँ और हमारे वाइस चांसलर साहब से गुजारिश करती हूँ कि वो सर्टिफिकेट दें। डॉक्टर फिरदौस तबस्सुम, कुछ फूल रखे छोड़ के। डॉक्टर तैयबा नाज़मी, डॉक्टर तैयबा नाज़मी, डॉक्टर पी मुत्तुस्वामी सर, मैं नाम इसलिए तेज़ी से पढ़ रही हूँ ताकि वो लोग तैयार रहें और आ जाएं, बहुत देर हो चुकी है इसलिए। डॉक्टर अश्वनी सर, मुत्तुस्वामी सर, हाँ डॉक्टर अश्वनी सर, माशाल्लाह, थोड़ा ताली बजाओ। डॉक्टर मोहम्मद गुफरान
बरकाती सर। डॉक्टर अख्तर परवीन मैम आइए। मिस्टर जहांगीर आलम सर। मैम उधर फोटो की तरफ देखिए। डॉक्टर शेख एहतशामुद्दीन। डॉक्टर शेख एहतशामुद्दीन। और थोड़ी लॉजिक। डॉक्टर प्रवीण कुमार। डॉक्टर प्रवीण कुमार। डॉक्टर जी ई सुकुमार। रिक्वेस्ट है जरा फास्ट आइए प्लीज। डॉक्टर समर टीवी। डॉक्टर समर टीवी। डॉक्टर राबिया इस्माइल। राबिया इस्माइल। डॉक्टर कुल्लूरी एलिशा। एलिशा सर। डॉक्टर एलिशा। डॉक्टर रुबीना। डॉक्टर रुबीना। डॉक्टर शाकिरा परवीन आइए। डॉक्टर शाकिरा परवीन। डॉक्टर प्रवीणी पंजागले। जितने अदब व अहतराम के साथ मोहब्बत के साथ सारे नाम पुकारे गए हैं उसी की मुस्तहक हैं डॉक्टर मोहसिना अंजुम अंसारी। डॉक्टर अफशां अब्दुल करीम। डॉक्टर भाग्यम्मा। डॉक्टर तस्नीम अहमद। तस्नीम सर नहीं आगे। डॉक्टर अब्दुल बासित अंसारी। डॉक्टर उम्मे सलमा। जी अब हम स्टूडेंट और स्कॉलर्स के सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो अब गेस्ट मैडम। अब मैं स्मिता राणे मैम से और समी सिद्दीकी सर से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो जी डॉक्टर अब्दुल जब्बार सर।
अब मैं तमाम स्टूडेंट से और रिसर्च स्कॉलर से रिक्वेस्ट करती हूँ, डॉक्टर मोहम्मद अकबर सर, शायद सर्टिफिकेट, दूसरा मैं दे दूँ कोई सर? हाँ दे दीजिए, अभी बात कर लेंगे, कोई बात नहीं। डॉक्टर मोहम्मद अकबर सर, तमाम स्टूडेंट से गुजारिश करती हूँ मैं कि वो जल्दी जल्दी आएँ और ऐसी पोजीशन में आएँ कि वो कैमरा देखकर फ़ोटो खिंचा के जाएँ, फिर हम सब फ़ोटो फ़ोटो करके नहीं बोले, ठीक है? हाँ, अब मिस तहसीन, जल्दी जल्दी आना मिस तहसीन, इतना भी जल्दी नहीं बेटे, गिर जाओगे। अगला नाम अर्शी सलीम, करीब आ जाए अर्शी सलीम, चलिए आगे बढ़िए। सादिका तैयबा, नेक्स्ट निकत परवीन, शगुफ्ता शाहीन, इफ्रा परवीन, कौसर तरन्नुम, मोहम्मद मुकर्रम, हाँ जल्दी जल्दी, मोहम्मद तनवीर आज़ाद, आप आ जाएं उनके पीछे पीछे, हाँ ये मुकर्रम को दे दीजिए, मोहम्मद तनवीर आज़ाद, उमर अब्दुल्ला, नज़र बाबू, सॉरी बेटे मुझे अपन दिखाई नहीं दे, अंजर आलम, आप नज़र बाबू हैं, हाँ नज़र बाबू हैं, अंजर आलम, कन्फ्यूज हो गया, ठीक है, नफीश अख्तर, साकिब अब्दुल्ला, मोहम्मद इजहार आलम, मोहम्मद शहजाद आलम, मोहम्मद गालिब जीशान गालिब, मोहम्मद साकिब हुसैन, मोहम्मद आफ्ताब आलम हैं, सुहेब अहमद सिद्दीकी, मोहम्मद इमरान आलम, मोहम्मद आकिफ हैदर, अजहर मुस्तफ़ा अंसारी, शौकत आलम, गुलशन परवीन, मोहम्मद कामरान, ओके, सबानास नहीं है, मैम से भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूट करें। राहत इमरान, रवीश अंजुम, शबनम परवीन, रवीश अंजुम,
शबनम परवीन, इशरत फातमा, इशरत फातमा नहीं, शाहिद अनवर, उज़्मा तस्नीम, उज़्मा भी है, मोहम्मद उमर याहिया, उज़्मा तस्नीम, आफान जफर, मोहम्मद उमर याहिया जो ले रहे हैं सर्टिफिकेट, आफान जफर, इरफान अहमद, इरफान अहमद, मोहम्मद शाहनवाज आलम, उम्मे कुलसुम, मोहम्मद शिराज, मोहम्मद शिराज, मोहम्मद जावेद, मोहम्मद गुलजार आलम, इब्ने हसन, पाकीज़ा खातून, मोहम्मद हसनैन, पाकीज़ा खातून सर्टिफिकेट दे दिया, मोहम्मद हसनैन, हुमायूं आसिफ है, मोहम्मद हसनैन, हुमायूं आसिफ है, शाहीन शाह गनी, अतीकुर रहमान, मोहम्मद फैजान आलम, मोहम्मद फैजान आलम, तबस्सुम परवीन, तराना यजदानी, तराना, तराना यजदानी जो भी है आ जाइए प्लीज। नजरुल इस्लाम, तराना यजदानी, अतीकुर रहमान, ये लो अतीकुर रहमान, नजरुल इस्लाम, नजरुल इस्लाम, सफीहा, मोहम्मद इमरान, मोहम्मद इमरान मौजूद है, महफूज आलम, नासिर आज़ाद, मोहम्मद जावेद अहमद, फौजिया नौशाद, रफत आमिरा फिरदौस, रफत आमिरा फिरदौस, सैफुद्दीन सोस, सॉस भी लगा हुआ है, सॉस भी लगा हुआ है, अलाउद्दीन अंसारी, मोहम्मद तमजीद अनवर खान,
मोहब्बत इंतशाब आलम इंतशाब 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 मोहम्मद हसनैन मौजूद हैं ऑडिटोरियम में, सईद अहमद, मंजर आलम, मोहम्मद मंजर आलम, फरीदुज़मा, हैना कौसर, मोहम्मद फैज़ आज़म तो है, ये फैज़ आज़म, अर्शिया तबस्सुम, अर्शिया तबस्सुम, मोहम्मद सलमान बाबा इसको पीछे रहो, तस्नीम फातिमा, मुसव्वर रजा, ज़हीर इकबाल, मोहम्मद आज़म हुसैन, अकबर मोहम्मद आज़म हुसैन, तो हम वक्त बहुत ज़्यादा हो चुका है ज़्यादा, अब मैं अपने दोस्त डॉक्टर प्रवीणी पंडागले मैम से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो हदीए तशक्कुर के लिए कुछ कलमात पेश करें और तमाम लोग खुशी से सुनें और तालियां बजाएं। थैंक यू मैम, अस्सलाम वालेकुम एंड आदाब। डाइस पर मौजूद ऑनरेबल वीसी सर, प्रोफेसर सैयद ऐनुल हसन सर, डीन प्रोफेसर सिद्दीकी मोहम्मद महमूद सर, रिस्पेक्टेड प्रोफेसर मुश्ताक अहमद आय पटेल सर, चीफ गेस्ट प्रोफेसर इश्तियाक अहमद सर, गेस्ट ऑफ ऑनर प्रोफेसर मोहम्मद अब्दुल सामी सिद्दीकी सर, रिस्पेक्टेड मिसेस स्मिता रानी मैम और सभी फैकल्टी मेंबर एंड डियर स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर प्रवीणी पंडागले आप सभी का खैर मकदम करती हूँ। जिस दिन किसी भी उन्वान या मोज़ों पर आप अपनी बात रखना सीख जाओगे ना, उस दिन मन को नहीं आप मानू को जीत जाओगे। मुझे आज सभी का शुक्रिया अदा करने का मौका मिला है। सबसे पहले मैं हमारे मानू का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जिसके प्लेटफॉर्म पर हम सब इकट्ठा हुए हैं। मैं मोस्ट एस्टीम्ड और माइक्रोविजन रखने वाले हमारे वीसी सर, जिन्होंने इस सेमिनार को कंडक्ट कराने की इजाज़त दी, सर मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं हमारे रजिस्ट्रार सर, जिन्होंने अपने बिजी स्केड्यूल से थोड़ा वक्त निकाल कर हमारे साथ मौजूद रहे, इस सेमिनार को वर्थफुल बनाया, थैंक यू सो मच सर। हमारे थिंक टैंक डीन सर, आपने हम सभी की कम्युनिकेशन स्किल, पब्लिक स्पीकिंग, स्टेज फियर को दूर करने के लिए एक खास मोज़ो हमारे लिए पेश किया। आपने कहा कि हमें वही काम करना चाहिए जिससे आपको डर महसूस होता हो। क्यों? क्योंकि डर ही डर को ख़त्म करता है,
डेफिनेटली सर, आपकी बताई बातों पर हम सभी गौर करेंगे, शुक्रिया सर। मोस्ट इनोवेटिव एंड मेथोडिकल पर्सन प्रोफेसर मुश्ताक अहमद आई पटेल सर, आपने अपने सेमिनार के दौरान हम कितनी खूबसूरती से पावर पॉइंट का इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी इन्फॉर्मेशन हमें दी, ताकि हमारा कॉन्फिडेंस लेवल बना रहे। इन्होंने ट्रांजिशन, एनिमेशन, गूगल स्लाइड, ऑडियो वीडियो के जरिए हमें प्रेजेंटेशन की सीक्वेंस को हम कैसे आगे बढ़ा सकते हैं इस बारे में हमें जानकारी दी। थैंक यू वेरी मच सर। गेस्ट ऑफ ऑनर हमारे प्रोफेसर मोहम्मद अब्दुल सामी सिद्दीकी सर, आपकी प्रेजेंस से हम हमारे सेमिनार को बेहतरीन मकाम दिला सके, तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा सर। मिसेस स्मिता रानी मैम, आपने कम्युनिकेशन एंड वर्बल, नॉन वर्बल, रिटर्न, विजुअल कंपोनेंट को बहुत बखूबी से एक्सप्लेन किया, थैंक यू। तुम्ही आपला अमूल्य वेळ आम्हाला दिला, त्याबद्दल आम्ही तुमचे खूप खूप आभार व्यक्त करतो, थैंक यू मॅम। मैं CPDUMT स्टाफ मेंबर के सपोर्ट के लिए उन्हें शुक्रिया अदा कहूँगी। मैं हमारे PRO डॉक्टर अबिद वासे सर का शुक्रिया अदा करूँगी, जिन्होंने प्रेस कवरेज में हमारी मदद की। मैं ऑफिस स्टाफ डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ, जिन्होंने हमें समय समय पर वक्त दिया और हमें हमारी मदद के लिए पूरी तरह से तैयार रहे। मैं हमारे सारे टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ का भी बेहद शुक्रिया अदा करूंगी, जिनका सपोर्ट और गाइडेंस हमें समय समय पर मिलते रहा। स्टेट सेक्शन स्टाफ, जिन्होंने ऑडिटोरियम हमें प्रोग्राम कंडक्ट कराने के लिए दिया, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूंगी। इंजीनियरिंग सेक्शन स्टाफ, जिन्होंने PPT प्रेजेंटेशन, माइक सिस्टम की कंटिन्यूटी को बनाए रखने के लिए हमारी हेल्प की, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूंगी। हमारे गेस्ट हाउस स्टाफ मेंबर, इनका स्पेशली शुक्रिया अदा करूंगी, क्योंकि इन्होंने हमें जो है बिरयानी खिलाई है और आइसक्रीम भी खिलाई है। मैं हमारी ऑर्गेनाइजिंग कमिटी मेंबर्स, चेयरपर्सन प्रोफेसर सिद्दीकी मोहम्मद महमूद सर, कन्वेनर प्रोफेसर मोहम्मद मोशाहिद सर, कोऑर्डिनेटर डॉक्टर तैयबा मैडम, को कोऑर्डिनेटर डॉक्टर मोहसिना मैम, मेंबर डॉक्टर अख्तर परवीन मैम, डॉक्टर जर्रार अहमद सर, मिस्टर मोहम्मद गुफरान सर, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी वजह से ये प्रोग्राम काफ़ी सफल रहा। अंत है पर अंतिम नहीं, मैं मेरे स्टूडेंट PhD स्कॉलर, MEd, BEd, DLEd और अदर फैकल्टी के सारे स्टूडेंट्स का शुक्रिया अदा करूंगी, क्योंकि इनके बिना सेमिनार मुकम्मल नहीं हो सकता है। सुबह से जो सेशन चल रहा है उसका एक खास मकसद है, तुम्हें तुमसे मिलाना। ढूंढने निकले हो तुम जो इल्म की खुशबू है, जो तुम्हारे पास उसे बस आपको है दिलाना। बेसब्र है तुम्हारे ये कदम, बेसब्र है तुम्हारे ये कदम, मंजिल को पाने में बस वो राह तुम्हें भी हमें है बताना, हमें है बताना। शुक्रिया डॉक्टर प्रवीण पंडागले मैम, आपने बहुत अच्छा सारा तफसीली हर एक को का नाम लेकर शुक्रिया अदा किया। मैं लास्ट में एक नाम लेती हूँ, डॉक्टर मोहसिना, मैं नहीं, डॉक्टर मोहसिना बानू, जो कि हमारी PhD रिसर्च स्कॉलर है, जिनकी वजह से आज का जो प्रोग्राम है इसकी पूरी फंडिंग उन्होंने की है। वो यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन ये हमारे अखलाक हैं और हमारा बनता है कि हम उनको शुक्रिया अदा करें। मैं तहे दिल से तमाम लोगों का, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, जिन्होंने इस सेमिनार कम वर्कशॉप को मुनक्कद करने में हमारी मदद की है, जिसमें पार्टिसिपेट किया है, उनका मैं फर्दन दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करती हूँ। अब मैं सदर की इजाज़त से इस जलसे का अख्तिताम करती हूँ। थैंक यू, शुक्रिया।